वो पैर के अंगूठे में गोली लगी थी और वो अपना जा रहे थे और खाली रिवॉल्वर चेक कर रहे थे, उससे आपसे रिवॉल्वर नीचे गिर गया, उससे गोली चलती तो वक्त के ऊपर जो है यहाँ सर कोई बोल रहा थाइल्स में लगी थी, पैर में लगी थी, आप एग्जैक्ट बताइए सर। नहीं पैर में, घुटने के नीचे। दोस्तों ये सुनकर अब आप भी पूरी तरीके से चौंक जाने वाले कि गोविंदा ने अपने खुद के पैर में गोली मार ली। दोस्तों यहाँ बड़े न्यूज़ पोर्टल हो या फिर सोशल मीडिया, हर तरफ यही बात चल रही है कि गोविंदा ने अपने खुद के पैर में गोली मार ली। और जैसे कि उसके इस बीच अब काफ़ी सारे वीडियोस जो कि सोशल मीडिया पर वायरल हो गए, जहाँ पर कि हमें हॉस्पिटल का लोकेशन दिख रहा है और गोविंदा से मिलने के लिए उनके फैमिली वाले आते हुए दिख रहे हैं। और इसमें इस बीच यहाँ पर मीडिया से ये भी पूछा गया क्या गोविंदा के पैर में गोली लगने का आखिर सच क्या है और ये कैसे हुआ। तो जैसे कि इसको लेकर फिलहाल कुछ भी खुलासा नहीं किया गया, लेकिन यहाँ पर गोविंदा के भाई ने यहाँ पर बताया कि उनके पैर से गोली निकाल दी गई है। फील करते हैं कि अगर वो ठीक हो जाए तो आज शाम को घर चले जाएं, इतना वो। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर यह बात सच है कि गोविंदा के पैरों में गोली लगी थी। तो इसमें अब यहाँ पर आगे जानने वाली बात होगी कि आखिरकार ये कैसे हुआ। और खासकर जैसे कि ये सभी जानती है कि पिछले काफी वक्त से गोविंदा जो कि काफी गायब से दिखे और जैसे कि उनकी हेल्थ को लेकर काफी बार काफी कुछ कहा गया। तो इसमें फिलहाल तो यही उम्मीद लगाई जा सकती है कि सब कुछ ठीक होगा। लेकिन यहाँ पर सभी ये भी जानना चाहेंगे कि आखिरकार बात क्या है, क्योंकि आज सभी गोविंदा को काफ़ी ज़्यादा प्यार करते हैं और जैसे कि यहाँ उनकी सेहत जो कि उनके फैंस के लिए तो काफ़ी ज़्यादा खास है। साथ ही और बॉलीवुड से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर कमेंट जरूर करें।